बोचपूरी सुपरस्टार को डूपते वए बोचपूरी सुपरस्टार को जो है भोचपूरी के चैनल जो है बड़े बड़े वे वर्ल्ड वाइड ये लोग काम नहीं दे रहे हैं उसके चम्चे कह रहे हैं कि उसका घाना बॉलीवुड और वो भी टी सीरीज से आएगा दिमाग मतलब इन लोग को पावन सिंग को देख के ना कि इतना ज्यादा अचीवमेंट दिमाग ही काम नहीं कर रहा है हम बोले थे ना कि लोग का हार्ड अटेक आने लगा लेकिन मेंटालीटी इन लोग का जो है ना मेंटल डिस्टरवेंस जो कहते हैं डिस्टाब हो गया हैं लोग का दिमाग जो है काम करना बंद कर गया है क्योंकि मैं एक चीज़ तो कहना चाहूंगा कि हम लोग जो हैं वह जो आपने अस्टार को पावन सिंग से compare करते हैं तो सोचिए यह लोग बराबरी में आने के लिए सोचते हैं और हम लोग Bollywood के बराबर में आने के लिए सोचते हैं तो फर्क तो यहीं पर पता चल जाता है कि कौन कितना बड़ा सुपरस्टार है और कौन क्या है क्योंकि इनके चमचे हमेशा जब भी वीडियो बनाएंगे तो टार्गेट किसको करेंगे पावन सिंग को लेके टी सीरीज के जब से पावन सिंग का गाना आया हुआ है लोग का बावासेर का भीमारी हो गया है समझ में नहीं आ रहा के पावन सिंग के गाने के उपर जरूर टिका टिपनी करेंगे तो जिस तुपर अश्टार को सोच लोए रहा है कि भोजपूरी के बड़े-बड़े कंपनी काम करने से मना कर रहा है नहीं गाना ले रहा है उसका टी सीरीज का लेगा और लेगा भी तो पता है न क्यों कि अपना पैसा फसा के ये टी सीरीज में गाएगा ये नहीं कि टी सीरीज इसका गाना खरीदेगा ये नए सिंगर के तोर पे जाएगा वहां पे पैसा फसाएगा जैसे हर एक जगह पे होता है कि पैसा देखे आप उस गाने से कंपनी से गाना रिलीज करवा सकते हैं तो सा सब जो हैं तार्गेट करते हुआ और जैसा गधा जो बोल रहा है उसका तो नाम उन्हान चाहिए कि उसका चाहता है बाप आता है कि या प्रवाँ और सिंग जैसा कि को तो समाहिब लो पहले वर्ल्ड बाइट वेव यह सब पंपनियों में गाने कि लिए लाव नय आसे हम कमपनी आल्ठु फाल्टु चैनलों पर गाना कोई भी आ सकता है लेकिं टी सीरीज पाइल दयों के साथ काम करना तो वह कोई भी नहीं नहीं। सकता है कोई भी आयगा कर लेगा तो पॉहन सिंग में और कोई और में फर्क क्या रह जाएगा टो बस फितंव कहने हैं चाहते थे बाकि आप लोक समझतार है कि की से pro लिंदन उसको सूद करो 600 मतलब का है जर्मनी में चल गएगा है और कॉन सा चिन वूहां पे खलीफा में सूट कर लिए हो तो बही बात है कि फल कितना हो बढ़ जाता है तो रहता तो डाली के नीचे ही नहीं है और हमेशा डाली के नीचे ही रहो गए बागे लव यू ओ